अगर आपके एलईडी टीवी में पिक्चर शो नहीं कर रहा है, आवाज़ आ रहा है, तो समझ जाइए कि बैकलाइट का प्रॉब्लम है। तो बैकलाइट में क्या होता है, छोटी छोटी एलईडी होती है, 6, 8 या 10 जैसी टीवी होती है उसी के अनुसार रहता है। तो इसमें 8 एलईडी है, आप देख सकते हैं। इसका बैकलाइट ख़राब हो चुका था। तो ये हाई पावर की एलईडी होती है फ्रेंड्स, इसमें हाई वोल्टेज से चलते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे जो एलईडी ख़राब थी, चेक किया गया मीटर के द्वारा, उसी एलईडी की जगह पे अलग से एलईडी लगा दिया गया। उसके बाद डबल साइड टेप लगा करके चिपका दिया जाएगा। इसमें 2 खराब थी। ये सीरीज में कनेक्शन होता है, इसलिए सारे बंद हो जाती हैं एक ही बार में। तो टीवी में आवाज़ आता है लेकिन पिक्चर नहीं शो करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डबल साइड टेप लगा कर चिपका दिया गया, 2 एलईडी बदल दिया गया। इतने के लिए आप कितना पैसा देना चाहिए आप देख सकते हैं। ऐसे करके मैकेनिक बहुत सारे पैसे कमा लेते हैं। उनके पास पुराना एलईडी लाइट होती हैं जिसमें पूरा ही चेंज करवाते हैं लोग, उसमें से कुछ लाइटें बच जाती हैं।